مكافياً لمزيده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وجلوده أما بعد قال الله سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله صدق الله العظيم محترم بزرگ دوستو عزیزان بھائی آج 11 ذوالحجہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے تقریباً 1434 سال پہلے حج کیا تھا اور اس حج میں آج کے دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطانوں کو کنکریاں ماری تھیں شیطانوں کو کنکریاں مارنا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک خوبصورت عمل تھا کہ جب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر جا رہے تھے مینا اور ان کی گردن پہ چھوڑی چلانی تھی تو شیطان نے آ کر راستے میں یہ بات کہی کہ ابراہیم قابل نے حابل کا قتل دنیا میں کیا تھا تو ساری دنیا میں وہ بدنام ہوا ہے آپ اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلاؤ گے تو دنیا آپ کو کتنا بدنام کرے کتنا برا کہے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ قابل نے حابل کا قتل نفسانی خواہش کے لیے کیا تھا اور میں اپنے بیٹے کی گردن پہ جو چھری چلاؤں گا اپنی خواہش کی بنیاد پر نہیں اپنے اللہ کے حکم کی بنیاد پہ چلاؤں پھر کنکریاں اٹھا کے شیطان کو ماری تھی کہ بدبخت دفع ہو جائے تو شیطان ہے تو ان کا کنکری مارنا اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اس کو قیامت تک کے لیے زندہ کیا ماشاءاللہ حجاج کرام کنکریاں مارتے ہیں آج ہی کے دن اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک میں آخر سورت اتری جس کے بعد کوئی سورت نہیں اتری مکمل وہ سورت تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا کہ جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح ہو جائے اور آپ دیکھیں کہ لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تو آپ اللہ کی تسبیح بیان کریں اس کی حمد کے ساتھ اور استغفار کریں بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کی مدد آ چکی تھی اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کو غلبہ عطا فرما دیا تھا تقریباً کچھ 12-13 سال پہلے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو چھوڑا تھا 10 سال پہلے مکہ کو جب چھوڑا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حال یہ تھا کہ آپ کا پرسان حال کوئی نہ تھا یہاں تک کہ آپ کو بیت اللہ میں 2 رکعت پڑھنے کی بھی اجازت نہ تھی آپ چاہتے تھے کہ بیت اللہ میں مجھے 2 رکعت پڑھنے کا موقع مل جائے تو عثمان بن طلحہ سے آپ نے کہا تھا کہ یار مجھے بیت اللہ کی چابی دے دو 2 رکعت پڑھنی ہے تو انہوں نے کہا جی میں آپ کو بیت اللہ کی چابی نہیں دے سکتا اجازت ہی نہیں ہے اور ہم دیں گے نہیں آپ کو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ کیا دین ہوگا جہاں تو کھڑا ہے وہاں میں کھڑا ہوں گا اور جہاں میں کھڑا ہوں وہاں تو کھڑا ہوگا بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگا تو انہوں نے تو چابی نہ دی اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مکہ چھوڑ کے نکل رہے ہیں آپ تصور کریے کہ کیسا عجیب منظر ہے کن کیفیات کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو چھوڑا ہوگا عمرہ کرنے والا 7 دن مکہ میں ہوتا ہے 10 دن ہوتا ہے چلو بھائی حج پہ گیا تو 20 دن رہے گا 25 دن رہے گا حاجی کی وہ کیفیت بنتی ہے اللہ کے گھر کی نسبت پر کہ آدمی سے بیت اللہ چھوڑتا نہیں ہے آدمی جب واپسی کا موقع ہوتا ہے نا تو لوگ دھاڑے مار کے روتے ہیں بیت اللہ میں بھائی غلاف پکڑ کے رو رہے ہیں طواف میں رو رہے ہیں حتیم میں رو رہے ہیں بھائی مطاف میں کھڑے ہو کر بیت اللہ کو دیکھ کر رو رہے ہیں سجدے میں جا کے رو رہے ہیں کیا پتہ نہیں یہ مکہ ہم کو دوبارہ ملے گا کہ نہیں ملے گا 20-25 دن میں تو وہ کیفیت بن گئی کہ مکہ بندے سے چھوٹ نہیں رہا ہے اس کائنات کی سب سے عظیم شخصیت ہے جن کی برکتوں سے کائنات کے نظام کو اللہ پاک نے بنایا اور چلایا تھا اور جو اللہ کے سب سے بڑے محبوب تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی کے تقریباً 53 سال مکے میں گزرے تھے 50 سے لے کے 53 سال
तो आपने बैतुल्लाह को कैसे छोड़ा होगा? अच्छा, निकल रहे हैं तो ऐसी अजीब हालात में कि जान पर बनाई है, सारे मुशरिकीन इकट्ठे हैं कि अब इनकी जान ख़त्म करनी है, और दारुल नदवा में मशवरा हो रहा है कि भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब इकट्ठा होकर हम लोग एक साथ अपनी तलवारों से उनका काम तमाम कर दें। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को इस बात की इत्तला फरमा दी। आप दोपहर का वक्त था, हिजरत की रात से एक दिन पहले आप हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पर गए। उस वक्त में घर पर जाने का मामूल नहीं था किसी के यहाँ पर। तो अम्मी जान आयशा कहते हैं कि हज़रत जब दोपहर के वक्त में आए तो हम लोग समझ गए कोई ख़ास बात है। सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु भी बड़ी खुशी से बाहर निकले। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घर की और बच्चियाँ भी थी, हज़रत अम्मी जान आयशा भी थी, हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा भी थी, उनकी अहलिया मोहतरमा भी थी। तो अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर आपसे राज की कोई बात करनी है, तन्हाई में करनी है। हज़रत आप यहाँ भी करिए, या सब आपके घर के लोग हैं, आप यहाँ बिल्कुल बात कर सकते हैं। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर मुझे अल्लाह पाक की तरफ से हिजरत का हुक्म हो चुका है। तो सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फौरन कहा कि या रसूल अल्लाह, क्या मैं साथ चल सकता हूँ? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहाँ तुम भी मेरे साथ चलोगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ार व क़तर रोने लग गए। अम्मी जान आयशा कहते हैं, फर्स्ट टाइम मुझे पता चला कि कोई बंदा खुश होकर भी रोता है। गम से रोना, सानहे से रोना, दुख दर्द के बाद रोना, ये बात तो समझ में आती है। फर्स्ट टाइम हमें इस बात का भी एहसास हुआ कि इंसान अपनी खुशी के मौके पर भी उसकी आंखों से आंसू निकलते। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बड़े खुश हो गए। जान पर बनाइए, अंदाज़ा लगाइए कि किन हालात के साथ आपने मक्का को छोड़ा। आप जब मक्का को छोड़ा तो दरवाजे के पीछे के साइड से निकले, यूँ समझिए कि छोटे दरवाजे की तरफ से निकले, और गार इस्तौर में तीन दिन तक जाकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ पना ली है, और सारा मक्का हज़रत की तलाश में और कत्ल करने की कोशिशों में इस कैफियत के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को छोड़ा। बदर में जब दुश्मनों से मुकाबला हुआ तो 313 की तादाद हो गई थी, और इसी तरह चलते चलते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप उमरा करने के लिए तशरीफ़ लाए थे, सुलह हुदैबिया का मौका, तो 1400 सहाबा की तादाद हो चुकी थी। उसके एक साल के बाद मक्का फतह हुआ तो 10,000 सहाबा का मजमा हो चुका था, और बिल्कुल तकरीबन कुछ एक डेढ़ साल के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज पर पहुँचे हैं तो 1,25,000 का मजमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। तो कुरान कहता है कि जब अल्लाह की मदद आ जाए और फतह हो जाए और आप देखें कि लोग दो जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, तो आप अल्लाह की तस्बीह बयान करें उसकी हमद के साथ और इस्तग़फ़ार करें, तो वाकई देखिए कि कितनी तेज़ी से लोग अल्लाह के दीन में दाखिल हुए। मक्का फतह हुआ तो 10,000 का मजमा है, और फतेह मक्का के बाद हज हो रहा है एक डेढ़ साल के बाद तो 1,25,000 का मजमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में जमा है। कितनी तेज़ी से अल्लाह का दीन दुनिया में ज़िंदा हुआ। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज का दिन था, 11 ज़िलहज्जा की तारीख थी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीना की वादी में, आप पर अल्लाह पाक ने सूरत उतार दी कि जब अल्लाह की मदद आ जाए और फतह हो जाए और आप देखें कि लोग जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, तो आप अल्लाह की तस्बीह बयान करें उसकी हमद के साथ और इस्तग़फ़ार करें। हमारे नबी को लग गया, यकीन हो गया कि अब उम्मत से जुदाई की घड़ी मेरी करीब आ चुकी है, अब दुनिया से रुख्सत होने का ज़माना मेरा करीब आ चुका है। जाहिर सी बात है कि अब उम्मत से जुदा होना है, तो अब उम्मत को आखिरी पैगाम भी तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देना चाहेंगे कि अब अपनी उम्मत से कुछ बात करूँ। दो दिन पिछले भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर बयान फरमाया था, आपने 9 ज़िलहज्जा अरफात के मैदान में बयान किया, आपने 10 ज़िलहज्जा को भी बयान फरमाया, और फिर ये 11 ज़िलहज्जा मीना की वादी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज भी बयान फरमाया। लेकिन पिछले बयानात में और आज के बयान में बातें तो अक्सर सेम थीं, लेकिन कैफियत में बहुत फ़र्क था। पिछले बयान जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुए अरफात और मीना में, उस बयान में तर्जुमान की ज़रूरत होती थी, क्योंकि 1,25,000 का मजमा था, लाउड स्पीकर तो था नहीं कि चलो बोल दिया और आवाज़ पहुँच गई, तो तर्जुमान होते थे जो बात आगे पहुँचाया करते थे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बयान फरमाते, तर्जुमान आपकी बात को आगे नकल करते। आज 11 ज़िलहज्जा कुरान की सूरत अल्लाह पाक ने उतारी, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इशारा दे दिया कि आपके दुनिया से जाने की घड़ियां करीब हैं। तो अब आप जब बयान करने के लिए आए तो आज आपको कोई तर्जुमान की ज़रूरत नहीं थी, आपका मौजज़ा कहें,
या आपका उम्मत से जुदाई का दर्द और गम कहिए। आपकी आवाज़ ऐसी बुलंद हुई कि मीना की वादी के आखिरी किनारे तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पहुँच रही थी, और जैसा करीब का बंदा आपकी बात को सुन रहा था, ऐसा दूर का आदमी भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुन रहा था। आपने बयान क्या किया, यूँ लगता कि लेजा निकाल के अपनी उम्मत के सामने रख दिया, अपने दिल का दर्द निकाल के अपनी उम्मत के सामने रख दिया। और बज़ाहिर तो सवा लाख सहाबा का मजमा निगाहों के सामने था। अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, सिर्फ निगाहें सवा लाख को नहीं देख रही थी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहें इस मजमे को भी देख रही थी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहें क़यामत तक आने वाली उम्मत को देख रही थी। आपका पैगाम सिर्फ सहाबा की जमात के लिए नहीं था, आपका पैगाम क़यामत तक आने वाली उम्मत के लिए था। आपने अपना दिल का दर्द निकाल के उम्मत के सामने रख दिया, दिल का गम निकाल के अपनी उम्मत के सामने रख दिया। आज से पहले बयान किया तो उसकी शुरुआत अलग थी, आज जो हज़रत ने बयान फरमाया तो उसकी शुरुआत में आपने इरशाद फरमाया कि लोगों, आज के बाद इस मकाम पर हम लोग दोबारा कभी इकट्ठा नहीं हो सकते। इशारा दिया है सहाबा को, मेरे जाने की घड़ी आ चुकी है, अब मैं दुनिया से रुखसत होने वाला हूँ। अंदाज़ा लगाइए सहाबा कैसे मुतवज्जे हुए होंगे। अब अल्लाह के रसूल ने बयान किया, कुछ बातें बयान की अर्द करता हूँ। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों, अल्लाह ने अपने दीन को मुकम्मल कर दिया है, जो कमी करेगा वो भी मरदूद है और जो ज़्यादती करेगा वो भी मरदूद है। मुझे और आपको और सारी उम्मत को पैगाम दिया, मेरी उम्मत नाकिस दीन पर न चलना, अधूरे दीन पर न चलना, बल्कि मुकम्मल इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाना, मुकम्मल दीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाना। ये पैगाम शरीयत है और ये पैगाम मुस्तफ़ा है कि मैंने तुम्हें किसी मौके पर लावारिस नहीं छोड़ा है, मैंने तुम्हें औरों का मोहताज नहीं छोड़ा है, मैंने हर राह की तुम्हें रहबरी की है, हर मौके की तुम्हें रहबरी की है, और मुकम्मल दीन देकर अल्लाह पाक ने मुझे तुम्हारे पास में भेजा था। मैं सारा का सारा दीन तुम्हें बताकर जा रहा हूँ, लिहाजा मुकम्मल दीन पर चलना, मुकम्मल इस्लामी तालीमात पर चलना। तुम्हारी जो कीमत अल्लाह की बारगाह में लगेगी वो मुकम्मल दीन की वजह से लगेगी, वो कामिल दीन की वजह से लगेगी। प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला ने हमें बड़ा खूबसूरत दीन अता फरमाया, बड़ा मुकम्मल दीन अता फरमाया। इस कायनात में मुसलमान ही वो कौम है जो किसी मौके पर अपने आप को लावारिस महसूस नहीं कर सकता, मोहताज महसूस नहीं कर सकता। हर मौके की रहबरी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत शरीयत और दीन में है। एक बादशाह के लिए उसका दीन इस्लाम में मिलेगा, एक गरीब के लिए उसका दीन इस्लाम में मिलेगा। मर्दों को उसकी जिम्मेदारियां इस्लाम ने बताई, औरत को उसकी जिम्मेदारियां इस्लाम ने बताई, बाप को औलाद का हक इस्लाम ने बताया, औलाद को माँ बाप का हक इस्लाम ने बताया, पड़ोसी को पड़ोसी का हक इस्लाम ने बताया। सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक, बचपन से बचपन तक, पैदाइश से मौत तक, और माँ की गोद से लेकर कब्र की गोद तक के अहकाम इस्लाम ने दिए हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि देखो, मुकम्मल दीन पर चलना, सिर्फ नमाज और रोज़े का नाम इस्लाम नहीं है। इस्लाम की तो बहुत बड़ा बाब है जिसको आज हमने भूल कर रखा हुआ है, जिसको हम आज जानने की भी कोशिश नहीं कर रहे हैं। अल्लाह हम सबको ये सआदत और नियामत दे कि हम इस्लाम को उलमा से सीखें और 100% इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजर। उलमा फरमाते इस्लाम में 5 शोबे हैं, ईमानियात हैं, इबादात हैं, मामलात हैं, माशरत हैं, अखलाकियात हैं। इन 5 शोबों का नाम मुकम्मल दीन है, सिर्फ इबादत का नाम इस्लाम नहीं। तो अल्लाह के रसूल का एक पैगाम तो ये था कि अल्लाह ने अपने दीन को मुकम्मल किया है। दूसरी बात, अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई कि सुनो, न किसी अरबी को अजमी पर, न अजमी को अरबी पर, न काले को गोरे पर, न गोरे को काले पर कोई फजीलत है। असल फजीलत की चीज़, इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह के नज़दीक काबिल इकराम वो है जो तकवे वाला है। आज के दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को पैगाम दिया था कि अल्लाह तुम्हारा हसन जमाल नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारा जहव जलाल नहीं देखता, अल्लाह हसब नसब नहीं देखता, अल्लाह बैंक बैलेंस गाड़ियाँ सवारियाँ नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारा ख़ानदान नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी में तकवा देखता है, अल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी में ईमानी सिफात को देखता है, अल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी में फ़िक्र आखरत को देखता है। लिहाजा हम अपनी ज़िंदगी तकवे के साथ में मुज़य्यन करें, तकवे के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारें। तकवा क्या है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने एक मरतबा किसी अपने साथी से पूछा कि आप मुझे बताएं कि तकवा किसे कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि अमीर साहब, आप बताएं, आप ज़िंदगी में कभी किसी ऐसे रास्ते से गुजरें जिसके दोनों जानिब कांटेदार झाड़ियाँ हों
कहा कि हाँ गुजरा हूँ। उन्होंने पूछा आप बताएं कि मुझे आप कैसे गुजरे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि भाई मैं झाड़ियों के बीच से जब गुजर रहा था तो अपने दामन को समेटता हुआ, अपने कपड़ों को बचाता हुआ इस अंदाज से मैं गुजरा कि कहीं मेरे कपड़े उन कांटों में उलझ ना जाए। उन्होंने कहा मी साहब बस यही तकवा है कि दुनिया में ऐसे ज़िंदगी गुजार दूँ कि मेरा दामन कहीं गुनाहों में फंस ना जाए और कहीं मैं अल्लाह की नाफरमानी का शिकार ना हो जाऊँ, कहीं मैं अल्लाह के गज़ब का शिकार ना हो जाऊँ। बंदा एहतियात के साथ ज़िंदगी गुजारें, तकवा अंदर उतर जाए तो ज़िंदगी के अंदाज ही बदल जाते हैं। तकवे वाले का देखना अलग होता है, उसके बोल अलग होते हैं। वो देखने के पहले सोचता है कि अल्लाह नाराज़ तो नहीं होगा, बोलने से पहले सोचता है कि अल्लाह नाराज़ तो नहीं होगा, यहाँ तक कि एक रुपया खर्च करने से पहले या बचाने से पहले उसका ये ख्याल होता है कि मैं एक रुपया खर्च कर रहा हूँ तो अल्लाह की इताअत में लग रहा है कि नाफरमानी में लग रहा है। अगर इताअत में लगेगा तो अल्लाह नाराज़ होगा और नाफरमानी में लगेगा तो अल्लाह पाक नाराज़ होगा और इताअत में लगेगा तो अल्लाह पाक खुश होगा। तकवा जिनके अंदर होता है वो ऐसे एहतियात के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं और तकवे की तो बरकतें अजीब होती हैं, एहतियात की तो बरकतें अजीब होती हैं कि बंदा तकवे के साथ ज़िंदगी गुजारे, हलाल राहों की ज़िंदगी गुजारे, हराम से अपने आप को बचाए, गुनाहों और नाफरमानियों से बंदा अपने आप को बचाए। तकवे वाले वो कमाई भी करते हैं तो एहतियात से करते हैं, वो अपनी कमाइयों में आज़ाद नहीं होते, वो अपने खर्चों में आज़ाद नहीं होते। और फिर प्यारे भाइयों एहतियात की वो बरकतें हुआ करती हैं। हमारे बुज़ुर्गों में एक बुज़ुर्ग हुज़ैर मौलाना शब्बीर हुसैन साहब रहमतुल्लाह, जिहाद का सफ़र था, एक मरतबा किसी गाँव इलाके से गुजरे, शाम का वक्त हुआ तो सोचा यहाँ क़याम कर लूँ। शाम में मगरिब की नमाज में देहाती लोग आए खेतों से काम करके और मस्जिद में जमा हुए। किसी देहाती आदमी ने देखा कि कोई मुसाफिर आदमी मालूम होता है, करीब आके पूछा जी आप मुसाफिर हैं? कजी मुसाफिर। तो कुछ खाना खाया आपने? कजी कुछ भी नहीं खाया। कर रुको मैं लेकर आता हूँ। वो बंदा गया जाके तीन रोटियाँ लेकर आए। हज़रत ने उसको खाया तो बड़ी नूरानियत और बड़ी कैफियत महसूस हुई और बड़ा इबादत में ज़ौक़ और शौक़ हुआ। और रात में जब मस्जिद में ही सो गए आराम किया तो ख्वाब में हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। तो आँख खोली तो हज़रत समझ गए इसकी रोटी में बड़ी बरकत है। अगले दिन तो अगले गांव का सफ़र था, लेकिन हज़रत ने सोचा कि आज भी इधर ही रुकता हूँ, आज भी अगर कुछ रोटी उसकी खाने को मिल जाए तो शायद हज़रत की फिर से ज़ियारत हो जाए। दिन भर वहीं रुके रहे। शाम में वो देहाती वापस आया, मस्जिद में देखा कि नमाज के बाद कोई मुसाफिर बैठा हुआ है। पूछा जी आपने खाना खाया? कजी नहीं खाया। कर रुके मैं लेकर आता हूँ। वो बंदा जाके दो रोटियाँ लेकर आए। हज़रत ने खाया तो वही कैफियत और रात में अल्लाह के रसूल की ज़ियारत। अब तीसरे दिन फिर हज़रत इधर ही रुक गए कि आज भी रोकता हूँ। तीसरे दिन मगरिब की नमाज के बाद वो बंदा नमाज के बाद मुलाकात की और कहा जी कुछ खाया कर नहीं? कुछ नहीं। करो क्या मैं लाता हूँ। वो बंदा गया जाके एक रोटी लेकर आए और रोटी लाकर देने के बाद कहा हज़रत आपको अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ आप इधर ना रुकें, आप कहीं और चले जाएँ। कहा यार मैं तो पहले दिन चला जाता, तेरी रोटी ने मुझे पकड़ के रखा हुआ है। अब मामला ये है कि जब भी तेरी रोटी खाई है हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुझे नसीब हुई है, लेकिन एक बात बता तू आगे जाने की मुझे बात क्यों करता है? तो उसने कहा कि हज़रत मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मैं दिन भर जंगल में लकड़ियाँ काटता हूँ, शाम को बेचता हूँ, इतना पैसा मिलता है कि उसमें तीन रोटियाँ बन जाती हैं और मेरे घर में मैं हूँ, मेरी बीवी, मेरा छोटा बच्चा है और हम लोग एक एक रोटी खाते हैं और रात में सो जाते हैं। जब आपका पहला दिन था मैंने देखा कि आप मुसाफिर आदमी, मुसाफिर का हक हुआ करता है, मैं घर गया तीनों रोटियां ला के मैंने आपको दी और हम तीनों ने फाके से रात गुजारी। दूसरी शाम आई मैं घर पहुंचा आपसे पूछने के बाद, जब घर गया तो देखा बच्चे का हाल तो बहुत ख़राब हो चुका है, उसमें अब फाका बर्दाश्त करने की ताकत नहीं, मैंने बच्चे की रोटी तो उसको खिलाई, मैं और मियाँ मेरी बीवी हम दोनों ने फाका किया, दो रोटियां ला के मैंने तुम्हें दी। अब आज तीसरा दिन है, मेरी बीवी में भी फाका बर्दाश्त करने की ताकत नहीं थी, मैंने एक रोटी बच्चे को दी, एक रोटी बीवी को दी, अपने हिस्से की रोटी ला के आपको दे रहा हूँ और इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि अब कल मैं फाका मैं भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, आप कहीं और चले जाएं। हलाल कमाई की कैसी बरकतें हुआ करती हैं, तकवे के साथ ज़िंदगी गुजारने की कैसी बरकतें हुआ करती हैं। आज के दिन का हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम अपनी उम्मत के नाम था मेरी उम्मत तकवे के साथ ज़िंदगी गुजारना, एहतियात के साथ ज़िंदगी गुजारना। आज ही के दिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि लोगों सुनो मैं कल हौज़े कौसर पर होऊंगा और अपनी और तुम्हारा इंतज़ार करूंगा और मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ कि बदआमली करके कल आखरत में मुझको रुसवा और जलील मत कर देना।
मुझे जलील मत कर देना। हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तो देखिए, हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम तो देखिए, आपका कितना अजीम मकाम, आपकी कैसी ऊंची शान, जिनकी शान खुद उनकी ज़ुबान रिसालत से। वो खूबसूरत अल्फाज हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए थे, आपने फरमाया था अना हामिलुल लिवा इरहमद यौमल क़ियामा वला फ़ख़्रा, आपने फरमाया कि अल्लाह मुझे वो शान क़्यामत के मैदान में देगा कि हम्द का झंडा क़्यामत के मैदान में मैं उठाऊंगा। और एक रिवायत में मिलता है कि सारे नबी और रसूल मेरे झंडे के नीचे होंगे। मैं ये बात बतौर फ़ख्र नहीं कहता, अना अव्वल मन युहर्रिकु हीलकल जन्नति फयफ्तहुल्लाहु ली फयदखिलुनीहा वमअ फ़ख्रुल मुमिनीन वला फ़ख्रा, आपने फरमाया था कब मैं वो हूँ जो सबसे पहले जन्नत के दरवाजे की कुंडी खटखटाएगा, और जब मैं दस्तक दूंगा उस जन्नत के दरवाजे को अल्लाह पाक मेरे लिए खोलेगा, और मैं जन्नत में दाखिल किया जाऊंगा और मेरे साथ फ़ख्रा मोमिनीन होंगे। मैं ये बात बतौर फ़ख्र नहीं कहता, ऐसे अजीम नबी क़यामत के मैदान में हों और सारे अंबिया और सहाबा और सारे नेक लोग भी हों, हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई उम्मती अगर जानी बनकर आ जाए तो उनके दिल पर क्या गुजरेगी, शराबी बनकर आया, झूठा बनकर आया, बहनों का हक मार के आया, भाइयों के हकूक़ दबा कर आया, नाचने वालों को ज़िंदगी का हीरो बना के आया, हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को ज़िबाह करके आया, माँ बाप को गालियाँ देकर आया, और बीवी पर ज़ालिम बन कर आया, और शराब पी कर आया, बताओ तो सही हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर क्या गुजरेगी। या हमारे नबी का पैगाम मैं आपको सुना रहा हूँ जो 1450 साल पहले मीना की वादी में हुआ था। 1434 साल पहले हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, मैं हौज़े कौसर पर तुम्हारा मुंतज़िर रहूंगा और अल्लाह का वास्ता देता हूं कि मुझे रुस्वा और जलील मत कर देना गुनाह करके नाफरमानियां करके। आपने फरमाया सुनो मैं हौज़े कौसर पर होऊंगा, एक बड़ा मजमा मेरी तरफ आएगा, मेरी उम्मत हौज़े कौसर पर पीने के लिए आएगी। कैसा हौज है जिसका पानी दूध से ज्यादा सफेद है, मुश्क से ज्यादा खुशबूदार है, शहद से ज्यादा मीठा है, जिसके प्याले सितारों की तादाद से भी ज्यादा, और बहुत कसीर तादाद में लोग मेरे हौज पर आएंगे, लेकिन बाज लोगों पर मेरी नजर पड़ेगी, फरिश्ते धक्का मार रहे होंगे, अरे भाई पीछे हटो पीछे हटो। मैं फरिश्तों से कहूंगा क्यों धक्के मारते हो, मेरे उम्मती हैं। फरिश्ते कहेंगे हजरत आपको नहीं पता, इन्होंने आपके बाद आपके दीन को तब्दील करके रख दिया था, आपके दीन को बदल के रख दिया था। गोया कहेंगे जो आपने सिखाया इन्होंने जिंदगी से निकाल फेंका, और आपने जिससे मना किया इन्होंने जिंदगी में जगह दी, आपने आंखों को झुकाना सिखाया इन्होंने आंखों को आवारा कर दिया, आपने कुरान पढ़ना सिखाया इन्होंने गाने शुरू कर दिए, गीबत शुरू कर दी, लानतान शुरू कर दी, गालियां देना शुरू कर दी, आपने कान से कुरान सुनना सिखाया था इन्होंने हेडफोन खोलकर गाने सुनने शुरू कर दिए, मौसीकी सुनने शुरू कर दी, आपने अपनी खूबसूरत जिंदगी इनको सिखाई थी इन्होंने नाचने वालों को जिंदगी का हीरो बना दिया, आपने बहनों के हकूक की अदायगी सिखाई थी, ये वो जालिम है जिन्होंने बहनों के हकूक को बर्बाद किया है, भाइयों के हकूक को बर्बाद किया है, आपने इनके हाथ में कुरान थमाया था, ये वो नालायक है जिन्होंने शराब के जाम हाथों में छलकाए, आपने निकाह सिखाया था इन्होंने अपने कदम को अल्लाह की नाफरमानी के अड्डों की तरफ उठाया और चलाया, तो जो आपने सिखाया इन्होंने जिंदगी से निकाल फेंका, जिससे आपने मना किया इन्होंने जिंदगी में जगह दी। अल्लाह के रसूल का आज के दिन वो कितना सख्त जुमला था, आपने कहा था सुनो ये जुमला सुनने के बाद मैं भी कहूँगा फसहकन फसहकन लिमन बदल अबादी, तुम मुझसे दूर हो जाओ, तुमने मेरे बाद मेरे दीन को तब्दील करके रख दिया था, मेरे दीन को बदल के रख दिया था। प्यारे भाइयों ये हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल का दर्द है जो आप भाइयों की खिदमत में आज ही के दिन का दर्द आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ये हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को पैगाम दिया मुकम्मल दीन पर चलना, तकवे के साथ जिंदगी गुजारना, मुझे आखरत में रुस्वा और जलील ना कर देना, और हौज़े कौसर पर होंगे अगर तुमने मेरी जिंदगी के खिलाफ जिंदगी गुजारी तो फिर याद रखना मैं भी नाराज होकर कहूंगा कि तुम मुझसे दूर हो जाओ, तुमने मेरे बाद मेरे दीन को तब्दील करके रख दिया था। 1,25,000 सहाबा का मजमा, हजरत का सवाल हुआ अरे लोगों बताओ मैंने तुम तक दीन पहुंचा दिया है, सहाबा ने गवाही दी, आपने अल्लाह को गवाह बना के कहा अला फल्युबल्लिग शाहिदुल गाइब, जो यहां हाजिर हैं वो गायबीन तक मेरे दीन के पैगाम को पहुंचा दें। तबलीगी कोई तबलीगी जमात ने हमें नहीं सिखाई, ये आज से 1434 साल पहले हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीना की वादी में अपनी उम्मत के कंधे पर यह जिम्मेदारी डाली कि मेरे दीन के पैगाम को
दुनिया में पहुंचाना तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये तुम्हारा अपना काम है। लिहाजा प्यारे भाइयों, बकरीद का खूबसूरत मौका गुजर रहा है माशाल्लाह, हम सारे नियत करें कि इस बकरीद को जिंदगी की इनकलाबी बकरीद बनाएंगे। और आज के दिन का पैगाम जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत के नाम था, उसके मुताबिक इंशाल्लाह अपनी जिंदगी को गुजारेंगे। दीन को सीखना भी है, सारे आलम में जिंदा करना भी है। इसके तीन काम बतौर खास हैं, एक तो उलमा से जुड़कर हम जिंदगी गुजारें, उलमा की रहबरी में जिंदगी गुजारें, बतौर खास उलमा देवबंद की निगरानी में जिंदगी गुजारें। दूसरी बात यह अर्ज करता हूँ, बदन बीमार होता हम डॉक्टर के पास जाते हैं, ये रूह भी बीमार होती है, दिल भी बीमार होता है, हसद है, जलन है, बुग्ज़ है, अदावत है, बड़ा बनने का जज्बा, ये सब तबाही वाले जज्बे हैं। आदमी खुद भी डूबता है, उम्मत को भी डूबाता है। इसकी इस्लाह का रास्ता अल्लाह वालों की सोहबत है, अल्लाह वालों का साथ है। और तीसरा प्यारे भाइयों, दावत और तबलीग की खूबसूरत मेहनत है, जिसे छः बर्राज़म में अल्लाह पाक ने अपने फजल और करम से चलाया। इस मेहनत में मुस्बत बनकर अखलाक के साथ, इखलास के साथ, नबी के दर्द गम के साथ, हर एक को अपना समझ कर, छोटे से दिल को समंदर जैसा वसी करके सारी दुनिया में चलना फिरना, कि हमारी नबी का दीन दुनिया में जिंदा हो जाए। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक हम सबको समझ अता फरमाए, अमल के अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।